ऑल राइट गाइस, सो वेलकम टू द न्यू एपिसोड ऑफ कट सीरीज। और आज हम ट्रेन करने वाले हैं चेस्ट एंड शोल्डर्स। कल हमने लेग्स ट्रेन किए थे, सो अभी तक सोरनेस गई नहीं है। मेरे ग्लूट्स, मेरे क्वाड्स, मेरे हैमस्ट्रिंग्स, दे आर ऑल फटीग। कल मैंने हर एक सेट फेलियर तक लेके गया। ओवरऑल लेग्स के लिए मैंने कल टोटल 20 सेट्स किए। ज़्यादा वॉल्यूम प्लस इंटेंसिटी होने के कारण हमारा ये हाल हुआ है, क्योंकि मैं लेग्स एक ही बार ट्रेन करता हूँ एंड मुझे अच्छा लगता है लेग स्ट्रेन करना, क्योंकि उसमें मेरी बहुत ज़्यादा एनर्जी जाती है एज कम्पेयर टू चेस्ट, शोल्डर, बैक, बाइसेप एंड ऑल स्टफ। बट मुझे पर्सनली लेग स्ट्रेन करना बहुत पसंद है। लोगों को जो चीज़ करना नहीं पसंद वो मुझे करना पसंद है, सो दैट्स द अनदर रीज़न। तो आज का गेम प्लान कुछ ऐसा है, हम वर्कआउट के बाद घर आएंगे, घर आके अपना पोस्ट वर्कआउट मील और वो स्टफ खाएंगे। मैं अपनी एक मील बना के रखूँगा अभी, क्योंकि आज हमें जाना है माँ को लेने, क्योंकि घर में बहुत हाल हो रहा है हमारा। तो माँ का कॉल आया था कि मुझे लेने आ जा, तू मेरे से तुम्हारे हाल देख ही नहीं जा रहे। सो आई एम गोइंग, 2:30 बजे में निकल जाऊँगा यहाँ से। उससे पहले मुझे अपनी मील्स कंप्लीट करनी है एंड अपना काम भी कंप्लीट करना है, क्योंकि मुझे आने में अराउंड 7-8 बज जाएंगे वापस आने में, और वहाँ पे जाके तो कुछ खा भी नहीं सकता, कॉज वी आर ऑन अ डाइट। तो मुझे चीट भी नहीं करना है, क्योंकि चीट अगर किया तो वंस अ चीटर ऑलवेज अ चीटर। तो मुझे जाने से पहले अपने सारे टास्क कंप्लीट करने हैं, मुझे अपनी मील प्रिपेयर करके रखनी है। बस घर आके पहले तो हमें सब्जी बनानी पड़ेगी, देखना पड़ेगा कौन सी सब्जी बनाओ। एंड अभी मैं कॉफी फिनिश करता हूँ एंड आई विल सी यू एट द जिम। Nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space, no privacy, and silently it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck. Can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. ये इन टोटल
80 ग्राम्स ऑफ ओट्स, इसमें मैंने कल रात वे प्रोटीन भी डाल के रखा था क्योंकि आई एम रनिंग आउट ऑफ प्रोटीन सोर्सेज। क्योंकि क्या हो रहा है, मैं चिकन नहीं खा रहा हूँ एंड मैं चिकन स्टार्ट करूँगा खाना, बट उसे टाइम है थोड़ा सा। सो तब तक मैं वे प्रोटीन से अपना काम चला रहा हूँ, बट वे प्रोटीन मुझे ज़्यादा सूट नहीं होता बिकॉज आई एम लैक्टोज इंटॉलरेंट और वो पनीर के पानी से एक्सट्रैक्ट होके बनता है। सो उसी के लिए मैं इसकी क्वांटिटी ज़्यादा नहीं, मैं 2 ही स्कूप खा रहा हूँ करंटली, बट मैं सोच रहा हूँ कि यार 1 ही स्कूप खाऊँ और जो रिमेनिंग 1 स्कूप है उसे मैं चिकन से रिप्लेस करूँ। ऑल राइट, अभी मैं खाता हूँ, मुझे भूख लगी है बहुत, प्लस बाकी के काम करने भी जाना है और इससे पहले मुझे सब्जी भी बनानी है। सो या लोंडो, अभी हम जा रहे हैं माँ को लाने मामा के घर पे। उनका घर यहाँ से अराउंड, अमरावती से अराउंड 60-70 किलोमीटर दूर है। सो मैं शायद 1 या 1.5 आवर में वहाँ पे पहुँच जाऊँगा। एंड रही बात वापस आने की, तो शाम को मैं अराउंड 6-7 बजे वापस आ जाऊँगा, क्योंकि आने के बाद मुझे एडिटिंग करनी है, अपना कार्डियो ख़त्म करना है और कार्डियो ख़त्म करने के बाद मेरे को जल्दी से सोना भी है। सो तो जल्दी आना पड़ेगा, और प्लस मैं वहाँ पे कुछ खाने वाला भी नहीं हूँ बिकॉज यू गाइज नो कि हम एक डाइट पे हैं। सो तो मजा आएंगे शायद, लेट्स गो। हम अराउंड 7 बजे वापस आ गए थे और वापस आने के बाद मैंने आपको 8 बजे जाना था इवेंट टू पुणे, तो उसके वजह से हमारा आज कार्डियो स्किप हुआ। एंड कार्डियो मैं कल अपना कम्प्लीट कर लूँगा, कल मुझे एनी हाउ 20,000 स्टेप्स करने हैं। वैसे तो मैं डेली गोल हमारा होता है 10,000 स्टेप्स, बट कल हमें एनी हाउ 20,000 स्टेप्स करने हैं। बट उससे पहले मुझे अपना जो डेली ब्लॉग है वो एडिट करना है एंड अपना रीडिंग सेशन कंप्लीट करना है। सो मैं जल्दी से जल्दी जितना हो सके उतना जल्दी अपना डेली ब्लॉग एडिट करके अपना रीडिंग सेशन कम्प्लीट करूँगा और ट्राई करूँगा कि मैं 11 बजे तक सो जाऊँ, क्योंकि मम्मी आ गई है घर पर, क्योंकि मैं ऑफकोर्स लेने गया था एंड मैं वहाँ पे ज़्यादा शूट नहीं कर पाया, क्योंकि मैं जब मैं फैमिली के साथ होता हूँ तो आई टेंड टू स्पेंड मोर टाइम विद देम रादर देन ऑन कैमरा, तो अच्छा लगता है मुझे फैमिली के साथ रहना। बट या अभी मैं अपना वीडियो एडिट करूँगा, उसके बाद अपने रीडिंग से करूँगा एंड जल्दी जल्दी सो जाऊँगा। बहुत थक गया ड्राइविंग करने में,